जहां भारत और पाकिस्तान के युद्ध को लेकर कई शहरों में लोग पैनिक हो गए हैं, घबरा जाते हैं और कई सारी ऐसी एडवाइजरी भी जारी हो जाती हैं जिसे अफवाहें कहा जाता है और आम लोग उस पर विश्वास कर लेते हैं। लेकिन इस वक्त जो दिल्ली से जुड़ी खबर सामने आ रही है, जहां आईटीओ क्षेत्र में सायरन बजाया जाएगा, जिसके लिए अपील की गई है जनता से कि वो घबराएं नहीं, उन्हें घबराने की जरूरत नहीं, सिर्फ हवाई हमलों से बचने के लिए टेस्ट किया जाएगा। तो दोपहर 3 बजे का समय बताया गया है, इसलिए जब भी सायरन बजेगा तो दिल्ली वासियों से अपील है कि वो घबराएं नहीं, संयम कायम रखें।